I was to preside over a function and I was to welcome the guests in Delhi. बहुत बड़ा फंक्शन था और मुझे देहरादून से आना था. I could not reach on time and the function I could not attend. She was very unhappy with me that what important you were attending that you could not come for the welcome address. I told her that I was attending the meeting with the Dole School Dehradun. She said, आपको देहरादून से क्या लेना देना है, आप Dole School में क्या करने गए? I said, I'm on the board of the Dole School. आप गांव में पढ़े हो, आपको Dole School के बोर्ड से क्या लेना देना है? मैंने कहा कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो पढ़ते गांव में लेकिन Dole School के बोर्ड में मेंबर होते. First time when I went to attend the meeting, मुझे ये नहीं पता Dole School की बिल्डिंग कहाँ है, इस स्कूल का गेट कहाँ है. मुझे 5-7 मिनट तो ये दिखने लगे. पहले तो स्कूल ढूंढा, फिर उसका वो गेट ढूंढा, फिर मुझे पूछा मीटिंग कहाँ पे है, लाइब्रेरी में, लाइब्रेरी ढूंढी. दिस इज हाउ यू लोकेट. आई व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे यू इज यू मे स्टार्ट फ्रॉम एनीवेयर बट इफ यू वर्क हार्ड स्काई इज द लिमिट. यू कैन रीच एनीवेयर बट यू हैव टू मेक योर प्लेस स्लोली. यू वर्क हार्ड and keep focus on your work. अपने काम पे ध्यान देते हैं, right? When I said I'm jealous of you, the story goes like this. If you know it, law school Bangalore started in a cycle shed. पता है आपको? आपकी बिल्डिंग बहुत सुंदर है, एयर कंडीशन है, इस तरह अच्छा सब कुछ है, मेरी बढ़िया सीटें हैं. यहाँ तो पढ़ाई की कमी से तरह नहीं हो सकता है. Hyderabad started in a building which was 80 years old. Government building which was 80 years old and was not being used for 30 years at Bhaktapura. Nobody was staying in the building because it was supposed to be inauspicious. Bhutrakali kehte hain wala. Paise. Usme pehle ek minister rehte the, unki death ho gayi. Ek legislative assembly ke chairman the, please switch off your mobile phones. I'm allergic to this. Silent very often, right? So that building was not being used for 30 years, for 80 years, and then it was given to law to be law one of them. It was renovated, and we started. That's our University of Law, Hyderabad, at that place. I used to stay that building while the girls were taken hostels at that distance. We survived for 3 years. After 3 years, we moved to a new campus. And now that building in Hyderabad is a heritage building. Our local building is learn right. Because it has a name. It has a name. And how Hyderabad became important? Anybody? You won't probably know. First batch of students, we had 34 students only. 50 का हमने decide किया था, लेकिन वो test में उनके बच्चे में qualifying marks नहीं आए तो हमने 34 लिए. मैं हिंदी में से बोलूँगा ठीक है ना? Yes sir. है ना, mix करेंगे तो ठीक है. Yes sir. तो बच्चे mix है, ठीक है. 34 में 18 were boys, 16 were girls. When the first batch passed out, do you know what happened? क्या हुआ? इसकी पढ़ी किसने लॉस की? What I'm trying to convey to you is, who is responsible for the success story of any law school or college or faculty? कौन लोग हैं वो?
मुझे इम्पोर्टेंट है, तो मैं खुली हुई आगे आ रहा हूँ, वो खुली आ रही है, नहीं दर बताइए who is responsible for giving a good name to the institution? Vice-Chancellor? Yes, Swan or Lucky, eh? Or that Madam, who is it? Students. What can I give students for? When the first batch of Natsar Hyderabad passed out, in very first batch, we had a road scholar. But I can see the road scholar now. Google करके देखो road scholar क्या है. It's a world class fellowship. And then if you get it, you go to Oxford to do your LLM and PhD and meet the Queen over there. Now. सारे इंडिया में सभी सब्जेक्ट्स में सिर्फ 5 फेलोशिप है. लॉ में पहले एक होता था, अब 2 है. राइट, व्हेन एनी इंस्टीट्यूशन इन द वेरी फर्स्ट बैच ऑफ इट्स इंसेप्शन विल गेट अ रोड स्कॉलर एवरी वीक स्टार्ट आस्किंग यू, हर घर कोई पूछेगा ये कौन सा है, ये हैदराबाद कौन सा है, अमृतसर हैदराबाद कौन सा, किसने किया ये, मैंने तो नहीं किया. स्टूडेंट ने कहा किया, और फिर रोड फॉर आइदर बेंगलोर में टेक और हैदराबाद में टेक और बेंगलोर में टेक और भी टेक, एंड द टू इंस्टीट्यूशंस बिकेम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू द कंट्री. सो माय डियर फ्रेंड्स, द सक्सेस स्टोरी ऑफ द लॉ स्कूल और अ कॉलेज और फैकल्टी इज ऑल विद दिस स्टूडेंट्स. भूल जाइए अपने डीन के बारे में, भूल जाइए मैडम्स के बारे में, टीचर्स के बारे में. आप ये डिसाइड करिए आपको करना क्या है. राइट, आई टेल यू माय स्टोरी. व्हेन आई केम टू दिल्ली इन 2008, कितने लॉ स्कूल से पहले, हाउ मेनी स्कूल्स, 13. एनएलयू दिल्ली इन 2008 वाज द 13th लॉ स्कूल. दिस इज भंडारी हु बिलोंग्स टू योर स्टेट, टू दिस यू दिस the ICJ judge, is a friend of mine. He went to Hyderabad, Justice Singhvi was my Chief Justice in Andhra Pradesh. He is also from USA. And this is Bandari came to see me and said, tum yahan kya kar rahe ho? 2008 mein, I had overtaken Bangalore in terms of ranking. Natsar Hyderabad was at the top. He said, wo hai na government wale ek story, ke udhar jao. He said, okay, now you leave this place, you have done your job. You have voted in Bangalore, now you have nothing to do. Aapka kaam ho gaya, chodo isko. And come to Delhi. I said, it's very convincing that. But I have to decide what I have to do in Delhi. Delhi mein karunga kya? I belong to Haryana, I was happy, it's very close to my house. Kaise karenge? So being the 13th law school, I have to decide what kind of a roadmap I have to draw. मुझे क्या करना है, क्या करना है, मैंने देखा. मैंने देखा दूसरे स्कूल्स की क्या कमियां हैं, दूसरे लॉ स्कूल में क्या वीकनेस है. I said, I will work on those weaknesses and do something else. क्या कमी है लॉ स्कूल में आपके हिसाब से, तो सोचिए क्या कमी होनी चाहिए. वो कमी आप में भी है, हाँ सोचिए क्या कमी होनी चाहिए जो दूर करनी चाहिए. सोचना शुरू करो भाई, कुछ पढ़ना सब तो गूगल से नहीं पूछा ना, गूगल तुझे बताएगा अभी तो गूगल में चलिए. गूगल भाई बताओ ये क्या है, वहां नहीं मिले रहे. सोच के बताओ, एक मिनट का टाइम देता हूँ, थिंक फॉर अ मिनट कि क्या कमी थी लॉ स्कूल्स में जो मैंने सोचा मैं उसको पूरी करूं. पहली बात,
अभी तो मुझे जाने ही दो, ये तो मुझे कैसे जाने, है ना। बढ़िया बढ़िया बहुत सलाम हुआ, सभी को देखिए बहुत अच्छे को अच्छे होंगे। सो उसके सही जो क्या आता है, व्हाट कम्स टू योर माइंड? क्या होना चाहिए? क्या होना चाहिए? तलाब होगा आप जाइए, कुछ भी, नो आंसर इज रॉन्ग फॉर मी, उत्तर कोई गलत नहीं होता। बताइए जोर से, जोर से, फैसिलिटी ज्यादा उनकी, वेरी गुड। और कुछ? हाँ जोर से बोलो भाई, लॉयर को जज को सुनना चाहिए। ओके एक्सपीरियंस फैकल्टी कहाँ से लाए भाई? हाँ और कुछ? एनीबडी एल्स दिस साइड? गुड लाइब्रेरी, 20 करोड़ की लाइब्रेरी है दिल्ली में, वेरी लाइब्रेरी 20-20 करोड़, अराउंड लाइब्रेरी 20 करोड़। यस और कुछ? मेरा सब मुस्कुरा रहे हैं। और कुछ सर? रिवाइजिंग ऑफ सिलेबस सभी कर रहे हैं। मैंने रिसर्च की के लॉ स्कूल्स में क्या कमी है, क्या वीकनेस है, और मैंने पाया कि लॉ स्कूल्स के लोग अच्छी पढ़ाई करते हैं, अच्छी फैकल्टीज हैं, अच्छी बिल्डिंग्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, पर एक काम नहीं करते। क्या आप तो कोई भी बात करते हैं, आप मुझे हेल्प नहीं कर रहे, वो भी करते हैं। प्लेसमेंट तो आप अपने आप करते हो, आप अच्छे हो गए कि नहीं हो गए, प्लेसमेंट कोई नहीं करता किसी, दैट्स अ मिसनोमर। कोई डी कोई इंस्टीट्यूशन अगर ये कहता आप प्लेसमेंट करते हैं, दे आर बिफोर नहीं हो बिल्कुल, और मैं कभी भी ये नहीं कहता कि मैं प्लेसमेंट कराऊंगा या करूंगा। एक्चुअली इफ ज्वाइनिंग फॉर दिस प्लीज डोंट ज्वाइन मी। प्लेसमेंट आप अपने खुद करते हैं, आपकी कितनी काबिलियत है, कितने स्किल्स है आपने, आप हाउ मच यू डेवलप योरसेल्फ, वो उसके उस पर होती है, मेरे उस पर नहीं होती। It's not why, because Ranbir Singh is there. This one is there. Oh, good here. I found that I used to travel abroad. I still travel abroad. I found that in terms of the comparison, if I draw, the Indian law schools do not do research at all. Research नहीं करते हैं. Research के फील्ड में हमारा कहीं भी comparison फॉरन लॉ स्कूल के मुकाबले में नहीं है। आते हैं ना, मैंने क्या तय किया, मैंने तय किया मुझे रिसर्च सेंटर करनी है लॉ स्कूल दिल्ली में। एंड व्हेन आई रिक्रूटेड टीचर्स, आई रिक्रूटेड टीचर्स ऑन अ परमानेंट बेसिस फ्रॉम दोज प्लेसेस, ऑक्सफोर्ड, हार्वर्ड, येल, अदर स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, जो बच्चों का don't have potential to do research. And then we created centers. And I said, according to your interest, you create your centers. Initially, I will give you money and start doing research. Then the funding might come. And the very first project to which we started was the death penalty project. Website collegiator. That's when the project we had, what we did? We collaborated with the Supreme Court of India, with the National Legal Service Authority, because otherwise nobody will allow us to go to jails and meet those people, those who are having death penalty, right? So some faculty, one professor and 100 students from different classes, empirical study ki humne,
different games mein throughout country ja ke. And then we came out with this study. And we found about the failing criminal justice system in the country. Not only death penalty, wo to baat thodi alag thi. Kitne log hain, kaun si jati ke hain, kya age group hai, kya mental conditions hai, kya prisons ki conditions hai, wo baat thod dijiye. Right? But we found that the entire criminal justice system failing. And when the report was released by Justice Lokur, the then Supreme Court judge, there was a half a page write up in the New York Times, London, America. जब किसी इंटरनेशनल लेवल की पेपर में आपके यूनिवर्सिटी के बारे में हाफ ए पेज राइटअप होगा तो क्या होगा? फायर. कैसे? इंडियन आ गए. वी बिकम इंपॉर्टेंट व्हेन समबडी एल्स टॉक्स अबाउट अस. बाहर का कोई आदमी कहेगा नहीं नहीं रणबीर इज ए ग्रेट स्कॉलर, सभी मेरे आ जाएंगे वो फॉर्मुलेट. हमारे बीमारी है नहीं, है ना? So everybody started, the Indian press started coming to us. Hindustan Times, 2 pages. Times of India, 2 pages. And Indian Express, full 1 page. They started writing about what is the finding of the report. Right? And then we started getting foreign funding. To cut the story short, today NLU Delhi has got about 50 crore projects. 50 crore projects in about 1 dozen centers where senior teacher faculty manages the centers. They recruit their own research associates. Ranbir Singh does not interfere at all. Ranbir Singh aapka prani hai, usme bilkul interfere nahi karta. They only come to me for a proposal that we want to hire research scholars, constitute a committee. I constitute a committee, they select their own people and they agree. I don't recommend even a single candidate because they have to find out who will deliver goods for them. So, zero interference. So, अच्छा काम कर रहे थे, इंटरव्यू क्यों करना है? पूछते हैं लोग मेरे से कि भाई व्हाट इज योर बेस्ट सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, आपका स्कूल इतना अच्छा करता है तो आप क्या करते हैं? आज मैं कुछ नहीं करता हूँ. कुछ नहीं करना इस देश में बहुत बड़ी चीज है. आप कुछ भी ना करें, क्या लोगों को काम करने दें? टीचर्स को पढ़ाने दें, मैनेजमेंट अपना काम करें, अपना काम करें, स्टूडेंट्स अपना काम करें, छेड़ खाने से गड़बड़ो. बिकॉज देन यू लूज मोटिवेशन, आपकी मोटिवेशन खराब हो जाती है. एस्टेब्लिश सिस्टम, एक सिस्टम बना लीजिए, लीव दैट सिस्टम, लेट दैट सिस्टम वर्क. उनको बोलिए आपको दिक्कत है, आपको पैसे चाहिए लीजिए, आपको और कोई चीज चाहिए लीजिए, परफॉर्म करिए, रिजल्ट दिखाइए, डिफिकल्टी आ रही है तो बैठ के बात कीजिए, बट यू आर फ्री. आई हैव पेशेंस टू वेट फॉर 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर, 4 ईयर, 5 ईयर. एवरीबडी हैज गॉट अ डिफरेंट पोटेंशियल. जिस चीज को आप एक दिन में समझेंगे आपको दिन में समझेंगे, आप एक आपको हफ्ता लगेगा आपको दस दिन लगेगा, मुझे क्या दिक्कत है? कोई बात नहीं, जब 10 दिन में समझ जाएंगे तो आप बराबर आगे ना, फिर समझ में तो आगे बात. गिव पीपल टाइम, हैव देयर पेशेंस, लेट पीपल ग्रो. दैट मैनेजमेंट प्रिंसिपल आप तो इंडस्ट्री से आए हैं, 20% पीपल आर मोटिवेटेड बाय बर्थ, 80% आर नॉट. Don't waste your time on 80%. People commit the mistake of wasting time on 80%. Motivate those 20% and see that some people from 80% will come to 20%. That percentage will increase. उनको छोड़ दीजिए बीमारियों, उनको काम नहीं करना है, वो मोटिवेट नहीं है, डिमोटिवेट है, नेगेटिव बातें करेंगे, है ना? तो एक लिए ध्यान रखिए. Ultimately, the success story of any institution is the first his student. I told you about Hyderabad. Brief history about Delhi. Delhi Judiciary Examination, who dropped? If you see the figures, last year topper was a girl from NLU Delhi.
Haryana judiciary, a girl from NLU Delhi. Punjab judiciary, a girl from NLU Delhi. How many in the IAS? 7 of them. How many in judiciary? 12 of them. मुझे एडवर्टीजमेंट करने की क्या जरूरत है? मुझे एडवर्टीजमेंट करने की क्या जरूरत नहीं? तो टुडे इन द कंट्री द टॉप इंस्टीट्यूशंस आर थ्री, बेंगलोर, दिल्ली, हैदराबाद. और मेरे से लकी आदमी कौन हो सकता है? आई वॉज इन बेंगलोर इन 1967, आई स्टार्टेड हैदराबाद इन 1998, आई स्टार्टेड दिल्ली इन 2008. तो मेरे बहुत डिफिकल्ट कहना है ये कहना कि कौन सा अच्छा है. क्योंकि मैं आप दिल्ली में हूँ, आई एम सेकंड टू नन, है ना? वी आर ऑलरेडी सेकंड. और बेंगलोर में हमारे में सर एक नंबर का ओनली वन. और वो भी क्या, वो कहने लगे डॉक्टर साहब आप 10 साल पुराने हो, आपकी उम्र तो अभी 10 साल की है और वो 3 साल पुराने. उस काल में कुछ कर नहीं सकते, उसका मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ, पर इस साल कर दूंगा, कुछ कर देंगे. But they know it, the kind of research which NLU Delhi is doing, no other school in the country is doing. Not only research, training. Police वालों को, income tax को, CIS personnel को, जो भी personnel Delhi में जितने भी लोगों को training की जरूरत होती है, everybody comes to Delhi. और कितना पैसा कमाते हैं उनको बता नहीं सकता. Teachers we did, National Academy for our teachers. We are the only university having that institution. We believe that let us go beyond the mandate of the law school. हम अगर training नहीं करेंगे teachers की, ये जो teachers हैं, तो इनको कैसे पता लगेगा? Let us provide them good training. जो students कैसे पढ़ा रहे हैं, legal method कैसे पढ़ा रहे हैं, है ना? Taxation कैसे पढ़ा रहा है? What are the various techniques of teaching? अगला लेक्चर में कर रही है दिलर 12 मेथड्स ऑफ टीचिंग. आपको कौन सा मेथड अच्छा लगा? 1924 के फॉर्म है कि डिले इन जस्टिस कोर्ट दी लिटिगेशन इज इंक्रीजिंग एंड द केस इज पेंडिंग. 1924 के बाद कोई साल ऐसा नहीं है जब किसी कोर्ट प्रेस में एक्सपेक्टेशन में कमेटी में ये डिले डिस्कस ना किया गया हो या कमेटी ना बनाई गई हो कि इसका क्या समाधान है. मैंने कहा आप एक काम करो, एक कमेटी बना दो, जो सजेशन सुने भी उनको कल आउट कर दो और कम से कम उन्हीं को इम्प्लीमेंट कर दो, है ना? तो उससे काफी सारा समाधान हो जाएगा. लेकिन काफी सारे चीजें ऐसी हैं जो हम खुद ही करना नहीं चाहते. मल्टीपल अपील्स है, एडजॉर्नमेंट ऑफ केसेस है ना? उसको चीजें हमारे हाथ में है लेकिन हम उसको कर नहीं रहे हैं, कर नहीं पा रहे हैं, उसका कारण पता नहीं, है ना? मुश्किल कोई चीज नहीं है, मुश्किल तो हो सकता है. आप एक बार खान लें तो आप रिलायंस छोड़ के यहाँ आने तो आपसे कौन मना करेगा? आप फिर भी जा सकते हो, तो हमें पता नहीं कहाँ से नहीं फ्रीडम है. और कोई क्वेश्चन? आप कभी भी एनएलयू में आ सकते हैं जो लोगों को काम पर अडिक्ट हो गया है और फैकल्टी किसी में हमारा वेबसाइट देख रही है. हम काफी फैकल्टी के लिए प्रोग्राम करते हैं. और आपको एक और बता दें, हमारे ई पाठशाला के 400 लेक्चर्स हमने एनएलयू डी ने प्रिपेयर किए हुए हैं फॉर स्टूडेंट्स ऑफ लॉ एंड एलएम जनरल सब्जेक्ट में. और क्रिमिनोलॉजी में 300 लेक्चर्स, 700 लेक्चर्स एनएलयू डी के 7 के प्लेटफॉर्म पे हैं. उनको कोई भी देख सकता है, कोई भी डाउनलोड कर सकता है, फ्री है.
आपको टीचर से कभी कहीं कभी लगे तो आप लेक्चर्स वहां से सुन लीजिए, पढ़ लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, सबमिट पोर्टल पे सेव रहने लेक्चर्स सारा कुछ कवर हो जाता है, सभी सब्जेक्ट का हमने किया एनएलयूबी ने, इसलिए किया कि बाकी टीचर्स की कमी है, बाकी इंस्टीट्यूशन में जिसमें था इतने सारे इंस्टीट्यूशन है उनके लिए भी कुछ करना चाहिए, वो आपके लिए किया हुआ है लेकिन आपके पास समय होना चाहिए ना उसको बिगड़ेगा, आप बहुत बिजी आदमी आपके पास समय ही नहीं है, तो समय थोड़ा निकालिए उसको देखिए, बहुत बहुत ही अच्छे टीचर्स के लिए लेक्चर्स है ना, दैट विल वेरी यूजफुल। हाँ हाँ थैंक यू करेंगे और बहुत कोई है कोई और हाँ बोल जैसे ह्यूमन की नीड है नहीं मतलब ह्यूमंस की लिमिट होती है, और अगर हम लॉयर्स की जगह टेक्नोलॉजी को ले एआई को ज्यादा ठीक नहीं है, एआई तो आ रही है तो ही तो कह रहा हूं लॉयर आ रही है नहीं यहां भी जाएंगे लॉयर्स वी आर ह्यूमन बीइंग्स वी ऑलवेज बी फॉर बिकॉज़ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विल आल्सो बी ऑपरेटेड बाय ह्यूमंस, रोबोट भी तो हम ही बनाएंगे ना, वो डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी में हम ही बनाएंगे, रिचर्ड सिस्टम की किताब पढ़ के उसी तरह दिया, देयर विल बी सम सर्विसेज विल बी डिसरप्टेड, सम सर्विसेज विल बी डिसरप्टेड, जैसे कार बनी ताना खत्म हो गए, इंडस्ट्री आई तो काफी सारे लोगों को जॉब नहीं मिली, पुराने वाले जॉब चली गई, नई आई से भी ऐसा ही होगा, गूगल ने कार आई भी मैंने देखी, मैंने बैटरी भी देखा उसमें सैन फ्रांसिस्को में, यू डोंट नीड अ ड्राइवर, तो हमारे लोग जिनसे बात करते हैं सब ड्राइवर की नौकरी करते हैं, यू डोंट हैव टू नीड ड्राइवर्स, यू नीड इलेक्ट्रिक कार्स, तो आपको पेट्रोल की नीति पड़ेगी, मिडिल ईस्ट का क्या होगा है, उसका गोल्ड का क्या होगा जो ऑयल निकलता है, ये बहुत बड़े क्वेश्चन इसके बारे में, लेकिन ऐसा नहीं है कि समय परिवर्तन होता रहता है, उसके साथ जो रिपोर्ट होती है नई नई प्रॉब्लम्स आएंगी, फिर आप दूसरी तरह की प्रॉब्लम्स आएंगे, इमोशनल इंटेलिजेंस आ जाएगा है ना, बोलो चिंता नहीं करो बहुत जॉब होगा, नहीं मैं चिंता नहीं कर रहा, मेरे को बस ये पूछ रहे हैं कि जैसे वो ज्यादा ठीक रहेंगे, जैसे मैं देखता हूँ कुछ लॉयर्स हैं वो पैसे ले लेते हैं फिर किसी और की मतलब गलत जने की कर देते हैं, उनमें ऐसा नहीं था, उन्हें पैसे नहीं चाहिए, ह्यूमन की नीड नहीं, उसको भी ऑपरेट कुछ भी नहीं करेगा, हाँ उसको जरूर कर सकता है, प्रोग्रामिंग चेंज कर देगा, प्रोग्रामिंग चाहिए प्रोग्रामिंग से आता है, एक मेरी इच्छा नहीं कर सकता आपके हो सकता है नौकरी बढ़ जाए, सब लोग इंजीनियरिंग में जाएंगे वाले नौकरी हटाओगी, तो इट डिपेंड्स you will have a different kind of education. अच्छा क्वेश्चन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी पढ़िए, और कोई एनीबडी एल्स फाइंड अप ठीक थैंक यू सर, यू हैड अ यू हैड अ सेकंड लॉट इन माइंड दैट यू वुड लाइक टू इंटरैक्ट विद ये तीन प्रोसेस है अलग अलग है ये है ना, उसमें इंफॉर्मेशन बहुत है, नॉलेज भी हो सकता है, विजडम नहीं है, ये गलती मत करिए, ये लैपटॉप से सारा काम चल जाएगा, गूगल माइंड बोल ठीक है, देन इज नॉट, सेकंड स्टोरी इज आर यू ऑनर्ड देन योर एमबीबीएस स्टूडेंट, आपको ये ऑनर है कि आप लीगल प्रोफेशन में है, हाउ मेनी ऑफ यू फील ऑनर्ड दैट आई एम डूइंग लॉ, I'm in the legal profession. How many of you feel honored? Raise hands. Raise hands. Dil se. Dil se. Chalo. Aap ye sab cheez upar aa gaya. Aap bataiye kya hua? Why? Why you feel honored?
that you are a law student. You are in the legal profession. Huh? Don't say what about it. You are interested in judiciary. Judiciary, what is it? Arches. Huh? Arches. Rajasthan judicial. So ठीक है, हो गया. बन गए subject. फिर क्या करोगे? Why? Interest. Huh? क्या करोगे जाके? Judiciary में जाके क्या करोगे? तनखा लोगे? हाँ? घर मिल जाएगा एक? Power position. Power. Power क्या क्या करोगे? पढ़ाई ऐसे ही होती है हमारे अंदर के लिए पावर क्या क्या करोगे मिस यूज करोगे यूज करोगे क्या यूज करोगे हस्बैंड पे डांट मारोगे और क्या करोगे है ना एंड यू नो योर सब्जेक्ट शट अप हाँ यस जस्टिस न्याय करेंगे हाँ The very close interface between law and justice. Somebody said, if law is not justice, justice is not law. States are nothing but great robber banks. And state, the state bodies, institutions, न्याय नहीं करेंगी, तो लुटेरे में और state में क्या फर्क? कोई फर्क नहीं. They are the same. है ना? सुप्रीम कोर्ट के एक जज की कार खराब हो गई उसने सोचा चलो कैब को ऊपर तो भी ऑनलाइन मिला तो तुम तो कैब को रोक लिया He said, will you take me to the court of law, the other side of the road? मुझे कोर्ट ऑफ लॉ छोड़ देंगे आप टैक्सी ड्राइवर लुक बैक कर देंगे ये नेवर नो कौन है यार कौन उसको नहीं पता वो आपकी तरह जज था है ना तो उस कैब ड्राइवर ने इसको कहा कि सर यू वांट टू गो टू द कोर्ट ऑफ लॉ और यू वांट टू गो टू द कोर्ट ऑफ जस्टिस वो एक नेम है कॉमन मैन है ना कॉमन मैन का पिक्चर तुम कोर्ट में क्यों जाता है व्हाई न्याय के लिए जाता है भाई वो वहां पे घूमने हो जाते हैं वहां के लिए ऐसे करता है बिकॉज ही और शी वॉन्ट्स जस्टिस वी जस्ट सेड आई एम सॉरी I want to go to the court of justice, not the court of law. So become court of justice, not the court of law. When tomorrow you become a judge. Take care. Okay. So that is what is required. You know, you have to decide. But that question, anybody able to answer? You know, can't judge for it. Nyay karenge, justice karenge. Anybody else? It is important because they do react. Okay. Legal profession has been very important from beginning. Chalye, let us start the debate. Freedom struggle में question पूछने वाला हूँ, है ना? हमारे future freedom struggle में देश के मुझे कुछ doctors, engineers के नाम बताइए जो freedom struggle में बिल्कुल अग्रणी हैं. Those who are in the forefront to bring freedom to the country. So, this is the agreement. इतने लोग थे जो डॉक्टर्स थे इंजीनियर थे या और किसी प्रोफेशन थे जिन्होंने देश की आजादी के लिए लड़ाई लड़ी कोई नाम सोच के बताइए मुझे मिले मेरे नाम गांधी मैंने कहा इंजीनियर से डॉक्टर से नाम मिले दूसरा क्वेश्चन कितने लॉयर्स थे नाम मिले कितना ठीक है हाउ मेनी लॉयर्स फॉट फॉर द फ्रीडम ऑफ द कंट्री दे लेफ्ट देयर जॉब्स दे सोल्ड देयर लैंड्स And they sacrifice everything for bringing freedom to this country. Naam likho. Likho na. Naam likhe ba. Kitne log the?
महात्मा गांधी द्वारा नेहरू बता दिया गया मोतीलाल नेहरू वेरी गुड बिल्कुल और बोलिए बिल्कुल और बोलो ये हिंदुस्तान में ऐसा नहीं हुआ बांग्लादेश में ब्रिटेन किसने लाई मुझे अगर मानने लाए ना पाकिस्तान में हु वेंट ऑन द रोड्स लॉयर्स जब डेमोक्रेसी आई ना अभी रिसेंटली लॉयर्स वेंट ऑन द रोड्स सेम इज द स्टोरी ऑफ इंटरनेशनल अब्राहम लिंकन नो नेल्सन मंडेला एवरीवेयर एवरीवेयर यू फाइंड दैट द पीपल दोज हु फॉट फॉर यू to bring you freedom, fundamental rights, to protect your human rights, were all people from the League of Professions. आपको बहुत बड़े आदमी लीगल प्रोफेशन से बड़ा कोई प्रोफेशन है कोई है क्या भारतीय अगर है तो जो इतना बड़ा काम करता हो इतनी बड़ी सेक्रीफाइस करता हो सी योर रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके जेल बने आपके टीचर बने आपके एनजीओ में जाए आपके जो भी मर्जी करें आप बट यू हैव अ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर द नेशन फिर आपने इतना कॉन्फिडेंस क्यों लिए मरे क्यों पड़े भैया भाई वाई यू बिहेव लाइक ग्रेट पीपल यू आर सच इंपॉर्टेंट पीपल जो आई सच इंपॉर्टेंट प्रोफेशन देश की आजादी में तो कितने बारह ग्लॉब बिहाइंड बार चले गए चले गए ना देव भारत लोग जेल में जाना पसंद किया कि नहीं देश के आजादी के लिए लड़ेंगे भाई गांधी वॉज वेयरिंग ए धोती वगैरह है उन्होंने कुर्ता क्या हुआ गांधी जी को उन्होंने कुर्ता ही पहनना शुरू किया सब्जी में भी इंग्लैंड में भी मीटिंग में गए तो वहां गए तो वहां भी वो ऐसे ही चले गए सब्जी में थी उनको वन टाइम सम यंग पीपल वेंट टू गांधी जी एंड सेड बापू यू से दैट वी शुड यूज इंडिजिनस क्लोथ हमें खादी यूज करनी चाहिए और ये तो उससे भी महंगी है सिंथेटिक से तो बहुत महंगी है तो इतनी महंगी है तो इसको कैसे कैसे यूज करें इसका कलर कलर कब कर्म को मिट मार है ना वो बच्चे कल गए तो उन्होंने भी सवाल किया कि बताइए व्हाट इज द आंसर टू आवर क्वेश्चन ही सेड लुक एट मी तुमको नहीं समझ आया फिर तो ऐसे तो किसी आप मत मिलेंगे तो अब तो बच्चे को फिर भी समझ लिया ही सेड कट योर डिमांड्स प्राइस से कुछ कम अपने डिमांड्स को कम कर दो महंगा है तो अपने डिमांड्स को कम कर दो कम हो जाएगा उसके बाद गांधी जी ने कभी उसके बाद शर्ट पहना ही ये वॉज ऑलवेज इन धोती सेक्रीफाइस की है लोगों बाल गंगाधर तिलक वॉज इन ए मीटिंग अबाउट the constitution. So discussions are like that. And somebody came and spoke something in his ear. Hai na? And for a moment he was very disturbed. He took a deep breath and said, let's continue. So somebody could see that took the rubber away and bath kick me. He said, Himmat karke pucha, Tilak, is there something wrong? He said, yes. My only son died of plague in Surat. And I know I cannot go. I told them to carry on cremated. I have to carry on with this work. Mujhe desh ke liye important work karna hai. Isi ki
किसी को अधिकार है कि उसको खराब कर देंगे हम लोग, जो उन्होंने इतनी मेहनत की, सेक्रीफाइस की, हमें कोई अधिकार है कि उसको खराब कर देंगे, उसको बचा के करके नहीं, कितनी सेक्रीफाइस किए लोगों ने टू ब्रिंग इंडिया टू दिस लेवल, लेट इंडिया नॉट डाई, नहीं ये आपकी जिम्मेवारी है, अगर एनवायरमेंट की जिम्मेवारी आपकी है तो ये डेमोक्रेसी को प्रिजर्व करने की जिम्मेवारी भी आपकी है, इसलिए हार्ड वर्क करिए, प्लीज वर्क हार्ड, और ऑर्डिनरी एक्स्ट्राऑर्डिनरी में ज्यादा फर्क नहीं है, क्या फर्क है एक्स्ट्राऑर्डिनरी ऑर्डिनरी, अगर ऑर्डिनरी से आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी बन रहा है तो फर्क क्या है, क्या बन रहा है कौन बताएगा मुझे, एक्स्ट्राऑर्डिनरी ऑर्डिनरी में क्या फर्क है, कोई भी सवाल का जवाब नहीं देते आपको, हाँ बहुत बोला जब वो बोलिए पिछले के लिए कोई नहीं गया See, the mandate of any law school should be to create a generation of lawyers who are technically sound. Pehle mandate kya hai? Technically sound. What is technically sound? Aap phir batana padega. What is technically sound? Recorded. Technically sound, second mandate is professionally competent. Technically sound, उसे वालों में क्या है क्यों? Technically sound, हम इस पे काम करते हैं नहीं क्यों? Technically sound, professionally competent क्या मिल जाएगा? Ordinary, ODI, MAR, टेक्निकली साउंड प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट थर्ड सोशली रेलेवेंट तीन मैंडेट है लॉ स्कूल के इन तीनों की कॉम्पिटेंसी आपको डेवलप करनी है ना टेक्निकली साउंड मीन्स यू अंडरस्टैंड द इंटरफेस बिटवीन आईटी एंड लॉ दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट डिजिटल इंडिया मोदी जी सोते नहीं है डिजिटल इंडिया का तेरे तेरा रात्रि को उठाएंगे डिजिटल इंडिया नहीं स्मार्ट इंडिया डिजिटल इंडिया एंड सेकंड इज प्रोफेशनली कंप्यूटर योर आर्ट ओरेटरी योर राइटिंग योर बॉडी लैंग्वेज मूट क्यों कराते हैं है? मूट इसलिए कराते हैं यू लर्न दोज आर्ट्स नहीं जरूर अरे मेरा नाम का तुम रजिस्टर हो गया कोई बात हो जाते हैं गलती हो जाए लिख जाओ ना बॉडी वो आर डी आई एन ए आर ये और नहीं होता ठीक है सो टेक्निकल साउंड प्रोफेशनली कॉम्पिटेंट एंड सो टू अदर दैट मींस यू मे बी अ गुड जज बट यू आर नॉट अ गुड ह्यूमन बीइंग अगर आप अच्छे इंसान नहीं है तो आप अच्छे लॉयर नहीं है उसके लिए हम क्या सिखाते हैं आपको लीगल एड इसलिए कराते हैं कि आप थोड़ा अच्छे इंसान भी बने ये भी देखें सर सर समाज में कितनी त्रुटियां हैं क्या क्या दिक्कतें हैं ना दावी पता क्या है स्पीक पता क्या है ना डेस्टिट्यूट ह्यूमन की क्या हालत है बच्चे बेगरी क्यों करते हैं ये सारी आप देखते हैं उनको कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं रिसर्च करते हैं प्रोजेक्ट करते हैं इंटर्नशिप करते हैं यू लर्न जिसकी हालत के बारे में जानना भी जरूरी है ना तो इसलिए ऑर्डिनरी से हम आपको चाहते हैं आप एक्स्ट्राऑर्डिनरी का है ना कितना आसान हो गया ना एक्स्ट्रा में आ गए लेफ्ट साइड वाला नहीं हो पाता है एक्स्ट्रा लगा लो ऑर्डिनरी की वी आर ऑल ऑर्डिनरी वी आर ऑल्सो ऑर्डिनरी एवरीबडी जॉब उसके लिए एक्स्ट्रा लगा दो उसके आगे
हम करते क्या है, एक्स्ट्रा होते हैं, दोस्तों में एक्स्ट्रा खाते हैं, एक्स्ट्रा झगड़ा करते हैं, एक्स्ट्रा बियर पिएंगे, एक्स्ट्रा दारू पिएंगे और सब तरह के काम करेंगे, तो पढ़ाई भी करेंगे। We will not do something extra to develop ourselves. ये प्रयत्न करिए कि हम मॉडर्न से एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग कैसे बने। कोई एग्जाम्पल देंगे आप, कुछ ऐसे लोग जो ऑर्डिनरी से एक्स्ट्राऑर्डिनरी बन गए, कुछ पढ़ते हैं कुछ किताबें है? जोसेफ, आइंस्टाइन एंड न्यूटन, बड़े बड़े लोग अपने अपने हिंदुस्तान के, कोई न्यूज पेपर देखते थे अपने गांव में, विलेज में, वी यूज टू सर्वाइव बाय सेलिंग न्यूज पेपर ऑन द साइकिल, एब्सोल्युटली फ्रॉम अ पुअर फैमिली। एक वक्त का खाना मिल गया तो दूसरे वक्त की चिंता हो जाती थी कि दूसरे वक्त का खाना कहाँ से है, कोई सिफारिश थी उनकी, किसी के रिश्तेदार थे वो आर्मी के वाले क्या भाई शेर हार्वर्ड, ये तय किया कि मैंने ऑर्डर से एक्स्ट्रा होमी बनना ही है, कोई नहीं रोक सकता मुझे, नोबडी कैन स्टॉप मी। And you should read the books written by Abdul Kalam, The Wings of Fire, and other books. Trash padne ki bajaye wo achhi kitabe padho, tuhe kya log kehte hain achhi achhi kitabe hain, usme hai usme lage rehte hain, Netflix dekhte rehte hain, sab achhi cheeze dekho na, kuch thoda sa jeevan sab rahe, kuch achhi baatein sikhe jeevan ke baare mein jo jeevan mein kaam bhi hai, nahi to mushkil nahi hai extraordinary। आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट वाले काम करिए, मेहनत करिए, ट्राई टू रन एवरीथिंग गुड। द मॉरल ऑफ द स्टोरी इज दिस, दिस इंस्टीट्यूशन और एनी इंस्टीट्यूशन विल बी नोन बाय द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स। आपकी शिकायतें होंगी टीचर अच्छे नहीं है, है ना, रिसर्च कराने वाले नहीं है, आपकी सारी चीजें अच्छी है, हमारे में सब चीजें खराब है, इसलिए हम कुछ कर नहीं पा रहे, तो दोनों अच्छे होने चाहिए, है ना। लेकिन अगर आप आईएएस में आ जाएंगे वो तो टीचर के कुछ नहीं, अगर जुडिशरी में आ जाएंगे, राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में आ जाएंगे, कितने सारे के एडमिशन है, वो तो किसी पात्र नहीं करते। वंस यू एस्टेब्लिश योर रेपुटेशन दैट दिस यूनिवर्सिटी इज नोन फॉर, मैक्सिमम जुडिशरी बच्चे यहां से आते हैं। क्या लाइन लग जाएगी आपको एडमिशन लेने में, स्कूल है, मेक योर प्लेस, फाइंड योर स्ट्रेंथ, अपनी स्ट्रेंथ ढूंढ लीजिए, आपकी स्ट्रेंथ किस पे है, आपको मोटरसाइकिल बनानी है, आपको कार बनानी है, आपको कुछ और करना है, आपको कपड़ा बनाना है, आपको करना क्या है, जो करना है बोलो अच्छा करना है, बदमाशी भी करनी है तो आप ही करनी है, सारी स्ट्रेंथ बढ़े, है ना, छोटी मोटी क्या करें नहीं, बट यू मस्ट नो योर सेल्फ कि आपको करना क्या है, और आप कुछ भी नहीं करेंगे तो आपको जाने रखो, डिग्री लेके चले जाओगे आप, स्ट्रगल करो लाइफ में, बट यू रिजॉल्व टू बिकम समथिंग आने वाले जनरेशन के लिए आसानी होगी। अभी तो अच्छा वातावरण है पढ़ने का, दो चॉइसेस है, या तो गर्लफ्रेंड को लेके बैठ जाओ गाड़ी के पीछे टाइम वेस्ट करो सारा दिन, बहुत बढ़िया है, सर्दी हो गर्मी हो कोई बात नहीं, या पढ़ाई करो, दिस इज टाइम टू वर्क हार्ड, इतना बढ़िया बना रखा है, कैसे दूर कोई पोल्यूशन नहीं, 100% ऑक्सीजन है ना, टाइम इज योर्स, आपको डिसाइड करना है, ये सब कुछ डिसाइड आपको करना है। और सब चीजें हम जो रखे ना, फाइव स्टडीज ऑफ ह्यूमन बीइंग, वर्ण आश्रम की और नहीं रखी, समय से जो काम जिस समय जो काम होना चाहिए उसी समय होना चाहिए, आप उसको वेस्ट कर देंगे तो वेस्ट हो जाए, फिर पछताते रहिए, फिर कुछ नहीं होगा। ऑर्डिनरी एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनने का यही तरीका है, आपने उसको पहचान लीजिए एबिलिटी, कि आप में एबिलिटी जुडिशरी में जाने की है, एडमिनिस्ट्रेशन में जाने की है,
या आपको लिटिगेशन में जाना है, कॉर्पोरेट सेक्टर में आपके लिए एंट्री करना बहुत मुश्किल है, लेट मी टेल यू, प्लेसमेंट को भूल जाओ, उस पर टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, टीचर्स के साथ झगड़ा करने की जरूरत नहीं है, मैनेजमेंट को तो बड्डे मारने की जरूरत नहीं है। कारण क्या है? दे गेट हाईली स्किल्ड स्टूडेंट्स दोज हु नो बेस्ट ऑफ रिसर्च एंड दे कम सॉरी ओनली फ्रॉम द हॉस्पिटल्स, वो दिल्ली यूनिवर्सिटी से भी नहीं आते, वो सिर्फ गिने चुने हमारे भी सारे नहीं आए, वो गिने चुने लॉ स्कूल से ही आते। इस किस्म की ट्रेनिंग दी जाती है कि फर्स्ट ईयर से ही रिसर्च शुरू हो जाती है। When they pass out, they do 50 research papers. In every subject, they have to do a research paper where they prepare and speak like this in front of the whole class. And teacher will ask questions, students will ask questions. They have 30 marks for the research collection. जब आप ऐसी ट्रेनिंग करके निकलेंगे, 50 पेपर लिखेंगे, आपकी ग्रेडिंग होगी, It is all by what kind of system you establish. वो यहाँ possible नहीं है उसका। Law schools में possible है। I have 50 faculty. Student teacher है 24 बार इसको 10, मैंने 8. कई बार एक एक क्लास में दो दो टीचर जाते हैं। कोई क्लास फ्री नहीं जाती है। आप छुट्टी में तो आप मुझे ये लिख के देंगे कि आपके बजाय क्लास कौन ले, तब मैं छुट्टी दूंगा, निकल ही दूंगा। क्लास फ्री नहीं है, क्लास तो लगे ही लगे, है ना? इस तरह से होता है ये सब मिलजुल के। मुझे कुछ हिंदी में लाइनें याद आ रही है, तो किसी ने कहा, तो इतने बड़ा अच्छा कहा, सारी धरा साथ दे, धरा क्या होती है? जमीन। सारी धरा साथ दे तो और बात है, आप अगर साथ दें तो और बात है, यूं तो एक पैर पे भी चलते हैं लोग, दूसरा भी साथ दे तो और। कैसे होगा ये? टीचर्स, स्टूडेंट्स, मैनेजमेंट, हम सब मिलकर ये तय करेंगे कि हमें एक अच्छा इंस्टीट्यूशन बनाएंगे। एक दूसरे को ब्लेम करने में टाइम नहीं प्राप्त होगा, उससे भी कुछ होने वाला है ना? अगर हमारे में कुछ दिक्कतें हैं तो हम मिल बैठ के तय करेंगे, लेकिन अपनी पढ़ाई को नहीं हार होने देंगे, अपने इंस्टीट्यूशन के जो रेपुटेशन है उसको नहीं हार होने देंगे। बड़ी मुश्किल से बनते हैं इंस्टीट्यूशन, ये व्यवस्थाएं बहुत मुश्किल से मिलती है, इतनी फैसिलिटी मिलती किसी को अभी भी नहीं मिलती नहीं। और हम लोगों ने ये जो भी बनाए हैं, लॉ स्कूल बनाए या जो भी बनाया, वो आप लोगों के लिए बनाए ताकि जनरेशन स्टूडेंट्स विल बेनिफिट एंड टुडे वी आर कंपीटिंग विद द वर्ल्ड। लाइन लगी रहती है दिल्ली में डेलीगेशन की स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन हमारे जो बच्चे वहाँ जाए और जाते नहीं हो तो आरएनबी में जाते हैं, जहाँ स्कॉलरशिप मिलेगा वहाँ जाएंगे। एक बच्ची आ गई मेरे पास, एडमिशन के लिए साथ में फारूक को ले गया, अभी 5-6 साल की बात है, 5 साल हो गई हो। सर एक कॉलर आइडम बताइए, सर आई गोट आई आई टी मद्रास, आई गोट स्टीफन्स, आई गोट क्लैक फिफ्थ रैंक, आई कैन गो टू बेंगलोर एंड अनफॉर्चुनेटली क्वालिफाइड आई लेट ऑल्सो, मेरा दिल्ली में भी हो गया, मैं क्या करूँ? मैंने कहा तुम सब जगह में जाओ, पी एन रूप से मिलो, टीचर से मिलो, प्रिंसिपल भी देखो, फिर डिसाइड करो कहाँ जाना। अगर आप सोचते मैं ये कहूँगा कि दिल्ली में आ जाओ, नो, आई विल नॉट से, आपका अपना फैसला है। एंड कम आफ्टर वीक, एक हफ्ते बाद बिल लिखा मैंने उनको, तो वो बैठे हुए थे, आई सेड आई एम वेरी हैप्पी टू सी यू, यू मस्ट हैव डिसाइडेड नॉट टू कम टू अस, नो सर वी आर डिसअपॉइंटेड। मैंने क्यों डिसअपॉइंट क्यों करें, मैंने कहा आई एम ऑफिस में आई, सी सेड कि मेरा तो एक ही एम है कि मैंने आईएएस ना, मैंने ठीक है मैं तेरे नाम के आगे आज ही आईएएस दे देता हूं, कैन बी योर फोन। मैंने लिख दिया
प्रिलिम्स भी किया मेन भी किया लेकिन बहुत लोअर रैंक में है, सिक्योरिटी की कोई जॉब नहीं है, अच्छी जॉब पर लोअर रैंक. अगेन वॉज डीपली फ्रस्ट्रेटेड, सर आई विल नॉट अपीयर. आई सेड नो, मैंने तुम्हारे नाम के आगे आईएएस लिखा हुआ है, यू हैव टू अपीयर अगेन. एंड दिस ईयर शी केम इन आईएएस. टीचर्स को आपके बारे में जैसे पेरेंट्स होती है, पेरेंट्स को भी होती है ना गर्फेंडिया, मेरा बेटा ये बनेगा, मेरी बच्ची ये बनेगी, हमें भी होती है, हम भी जानते हैं आपको, आपके क्या पोटेंशियल, आप क्या बनने नहीं, तो उसको पूरा करिए, मेहनत करिए. और कोई चीज डिफिकल्ट नहीं है, एक आदमी गाँव से उठ के यहाँ पहुँच सकता है, 21 साल वाइस चांसलर हो सकता है, रिटायर होने को उसका कोई मन नहीं है, तो क्या करिए. मैं तो गाँव का रहने वाला हूँ, हाँ फैमिली पढ़ी लिखी थी, फादर डॉक्टर है, सब ठीक था, लेकिन कभी भी किसी गॉड फादर की हेल्प नहीं ली, लाइफ में राइज कर एब्सोल्युटली 100% सेल्फ मेड मैन. और मैं झूठ बोलूंगा मेरे दोस्त मेरे साथ, he has been with me right from the inception to this, he knows me very well, हम एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं, है ना, आपकी अपनी है, लेकिन उस पर एक एक ध्येय बना लीजिए, उस पर काम करिए. आज जो आदमी मुझे यहाँ जाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो यहाँ बैठे है. मेरी एक असाइनमेंट मुलाकात when we were driving from Bhubaneswar to Delhi on flight, Delhi to Bhubaneswar, to Bhubaneswar. Normally I don't talk much with my fellow passengers. I'm either reading or sleeping, not sleeping, closing my eyes. Normally I don't even give my card. पर कुछ हो गया लव एट फर्स्ट साइट में. कम बोलते हैं, चुपचाप बैठ जाते थे और मैं उनको जगा देता था, कुछ सवाल पूछ लेता था. और जो है मैंने उनसे कुछ लीगल एडवाइस भी ले लिया, और उनसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और लीगल प्रोफेशन को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे ले जा रही है ये सब मैंने डिस्कस करना शुरू कर दिया. और सर को मैंने काफी डिस्टर्ब किया और मेरे को पता ही नहीं चला 2 घंटे का फ्लाइट कैसे खत्म हुआ, भुवनेश्वर कैसे लैंड हो गया, मुझे पता ही नहीं चला सर के चलते. सो दैट विजिटिंग कार्ड created all that problem for me. So in future, don't give your listening card to anybody. This is wrong. No, after 600 km to buy car, chalke, Delhi se Bikaner aana padega. I said, I'm not coming by here because sometimes the flights are cancelled. Aur mera kai baar bahut kareeb kai baar bada ajeeb sa aata aapko wo mil jata hai experience, you feel scared. Because when I was to go to Jabalpur last month, and it was 8 years, chote wala plane. और बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग, सिलेक्शन की मीटिंग थी, उसमें जस्ट थे अपनी वाइस चांसलर थे. हम वी डिसाइडेड कि हम एक दिन पहले जाएंगे, क्योंकि यू नेवर नो फ्लाइट का ऐसा ही हो. हम चले गए, व्हेन वी वर अबाउट टू रीच जबलपुर, देन द पायलट अनाउंस दैट वी आर गोइंग टू दिल्ली इन 7 मिनट्स. 10 मिनट हो गए, 15 हो गए, 20 हो गए, 25, 30, 40. पर वो जो पायलट सलाह थी तो 3-4 बार बाथरूम आ गए. मेरा कोई गड़बड़ है, जो सवाल हमारे साथ थे पटियाला वाले वैसे, तो मैंने कहा सवाल कोई गड़बड़ है, तो जाने में बार बार बाथरूम जाते हैं. देयर आर 2 मोर प्लेन्स इन फ्रंट ऑफ अस, द बैड विजिबिलिटी इज ऑलमोस्ट 0, वी कैन नॉट लैंड हियर. और साथ में ये भी अनाउंस कर दिया गया रनिंग शॉर्ट ऑफ फ्यूल, जिसकी की जरूरत नहीं थी हमारी जान निकालने के लिए. सदाजी ने ये भी कह दिया कि यार रनिंग शॉर्ट ऑफ फ्यूल, so we have to immediately decide where we have to land. We can go to Raipur, we can go to Bhopal, we can go to Nagpur. मैंने कहा चलो कहीं भी जाएंगे, लॉस को जाते हैं तो कॉल करेंगे, रात का हो जाएगा सोए देखेंगे. अल्टीमेटली भी लैंड इन नागपुर, नागपुर वाले भी दिल्ली आए हुए थे हमारे साथ, तो हमने उनके घर में फोन किया, अभी फैलने वाले की व्यवस्था कर दो, हम 5 मिनट के जाएंगे. सर एक आप इतनी अच्छी रोड है जी जबलपुर नागपुर, बता नहीं सकते, आप 3:30 घंटे पहुँचना, ये बड़ा सो नहीं आती मैं, चलो टाइम से पहुँच जाएंगे तो इंटरव्यू शुरू हो जाएंगे टाइम से. और इतनी गंदी रोड थी, इतना पुअर रोड था, किसने देखी थी वो रोड मुझे नहीं बताया, इतनी गंदी रोड थी कि हम वहाँ 12 बजे पहुंचे. वी स्टार्टेड एट 5:00, 12 बजे पहुंचे, जाते ही फिर हमने वो काम शुरू कर दिया. डेली 60-70 कैंडिडेट रात को 8 बजे फ्री हो लगातार, एक दिन 2 दिन 3 आखिर दिन का घुमा दिया जो भी हुआ. सो समटाइम्स यू आर वेरी वेरी एक्सपीरियंस ऑफ लाइफ.
तो मैंने इसलिए कहा कि मैंने इंप्लॉइज से नहीं, मुझे 5 तारीख को एक इम्पोर्टेंट फंक्शन दिल्ली में एलएलएम प्रोफेसर का हमें डिग्री देनी है, उसका अटेंड करना है, तो मैं तो अपनी कार से जाऊंगा, कार से आऊंगा। सो आई टुक दैट रिस्क। बिग अप्लॉज सर, गेट टू ऑल द ब्रदर्स आपके साथ जो मेरे साथ था, मैं कहाँ से आया हूँ, कहीं मैंने क्या चीज किया या नहीं किया, कुछ भी मुश्किल नहीं है, बस सिर्फ आपको कंसंट्रेशन से, लगन से, ऑनेस्टी से मेहनत करनी है। सक्सेस इज योर्स, कोई नहीं आपको मना कर सकता। व्हाट इज योर्स विल बी गिवन टू यू, आपको जो भी बनना तय कर लीजिए। कोई बात नहीं, एक चीज नहीं बोलिए, जुडिशरी में नहीं आए तो कोई बात नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन में आ जाओ, उसमें भी नहीं आए तो कोई बात नहीं, यू माइट कम इन आई, इसमें नेवर नो, यू विल बी सक्सेसफुल लॉयर। तो ये नहीं सोचिए कि ये तो एक ही बात है, प्रशिक्षण होगी। Thank you very much for inviting me for this discussion. Great day for you and great day for me. Thank you. So, आप जो आपको क्वेश्चन वगैरह पूछने हैं, दरवाजा साहब भी है और मैं भी हूँ, आप कुछ भी लगा सकते हैं, दो या दो कुछ लगवा दें। ये तो नहीं भरना है, कोई भरना कुर्सियाँ दो कुर्सियाँ जाओ जा रही, आप तब तक अपने क्वेश्चन क्या करिए, तब तक ही प्रिपेयर हो करते मैक्सिमम बच्चे बिहार से आते हैं, उसके बाद तमिलनाडु से, केरला से, और आप राष्ट्रीय होगा, मुझे भी हुआ क्योंकि मैं हरियाणा से हूँ, उसके बाद हरियाणा का है, और सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट के बच्चे। पहले तो हम जो ये पेजेंट्री थे, खेती करने वाले आदमी थे, हमें सोचते आई एस में हमारा क्या काम, आई एस में तो आई एस के बच्चे आएंगे या पढ़े लिखे हम लोगों के बच्चे आएंगे या धनाधे जो लोग होंगे उनके बच्चे आएंगे, हमें कौन पूछेगा आई एस में, हमारा तो कोई चांस नहीं है। लोगों ने प्रेशर देना शुरू किया, आप देखेंगे फोर्थ नंबर पे हरियाणा के बच्चे आते हैं, हर साल कम से कम 40-50 बच्चे आप राजस्थान में देख रहे हैं, 2-3 साल से मैं देख रहा हूँ कि राजस्थान के काफी बच्चे आ रहे हैं, हमने भी यहाँ राजस्थान में सोचा हमारा आई एस का क्या बच्चे, आप देखिए कितने बच्चे आई एस में, आई एस में। और आश्चर्य की बात बताऊं मैं, मेरा स्टूडेंट्स डाक से आज डिप्टी कमिश्नर है आपके ही प्रदेश में, राजस्थान में, पहले तो मिनिस्टर कमिश्नर थे उदयपुर में, अब शायद उनकी डिप्टी कमिश्नर की पोस्टिंग हुई है, ही वाज माय स्टूडेंट है हैदराबाद। आप देख लीजिए कहाँ सुधार सिया को डिप्टी कमिश्नर कहाँ का लगाया है, मुझे पता नहीं, आप लोग ही बता दीजिए, ही माय स्टूडेंट। तो ऐसा नहीं है कि आप मेहनत करेंगे तो आपको कामयाबी नहीं मिलेगी, कामयाबी मिलेगी ये मान के बैठ जाएंगे कि भाई ये तो बड़ा मुश्किल है, आई एस तुम्हारे लिए है नहीं, लेकिन घूमने फिरने से ये होगा, और यही समय जब आपको कुछ बढ़ना है तय कर लीजिए, आपको कोई रोक नहीं सकता, कोई नहीं। और बोलिए, मन में नहीं रखिए, मन में नहीं रखिए, पूछ लीजिए, कोई नो क्वेश्चन इज रॉन्ग, नो क्वेश्चन इज सिली, सब क्वेश्चन अच्छा है। हाँ, कुछ करिए। बड़े रिसर्च की कंपनी, जरा चांसेस बट रिसर्च की कंपनी मस्त, आप तुम अपनी अपनी रिसर्च की कंपिटेंसी को ठीक करें, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, ऐसा तो नहीं है, अभी क्योंकि लॉ स्कूल आ गए तो कंपटीशन बढ़ गया,
पहले जो प्रॉपर्टी सेक्टर भी नहीं था, हम पहले तो आम कुछ कॉर्पोरेट ऐसे भी हैं जो लॉ स्कूल के बच्चों को नहीं लेते हैं, ये भी बता दूंगा आपको, क्योंकि वो शार्टी है, इन सेंस के वो एक साल लगाएंगे और फिर वो अमेरिका चले जाएंगे, वो आपको ज्यादा मदद करते हैं तो आप वहां रुकेंगे, उनके पास मेहनती है, आप मेहनत करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, कुछ फॉर्म ऐसे भी है, तो ये नहीं है कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग जा नहीं सकते, आप इंटरेस्ट नहीं हो सकते, सब कुछ हो ऐसा कुछ आपकी गलती, लेकिन वो होता है तब वो होता है जब आप इंटर्नशिप पे जान लेंगे, हमारे यहाँ जो सिस्टम है लॉ स्कूल में हैदराबाद में डिलीवरी भी है कि पहले ईयर में इंटर्नशिप करते हैं 6 वीक की कंपल्सरी बोला है, ताकि उनको पता लगे कि लीगल लिटरेचर क्या अवेलेबल है, डेटाबेस क्या है, सॉफ्टवेयर क्या है, लॉ हाउ टू राइट अ गुड लॉ, वेयर टू फाइंड बुक्स काइंड ऑफ लाइक वेयर टू फाइंड बुक्स। सेकंड ईयर में एनजीओ प्लेसमेंट करते हैं ताकि उनको कंट्रीज की प्रॉब्लम्स की पता हो, लीगल के बारे में, बच्चों के बारे में, गुरु के बारे में। थर्ड ईयर में ट्रायल कोर्स सीखते हैं, ट्रायल कोर्स के क्या प्रोसीजर है, उसमें कैसे कैसे होता है, कैसे फाइल होती है, सूचे से फाइल होता है। फोर्थ ईयर में जब हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट है, फिफ्थ ईयर में जब सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट मल्टीलेशनल उस तरह से करते हैं।